तो जैसे आरटीयू रैंकिंग के अकॉर्डिंग पूर्णिमा कॉलेज सेकंड रैंकिंग पे आता है। ग्रेट। आउट ऑफ 180 कॉलेजेस आई गेस। कोर्स राजस्थान का टॉप कॉलेज है ही। तो 44 एलपीए का अमेजोन में प्लेसमेंट हुआ। नहीं, सलीम सुलेमान आए थे सेलिब्रिटी में, पपॉन आए थे। कॉलेज का बजट भी बहुत अच्छा खासा होता है। तो फॉर एग्जांपल अमेरिकन फुटबॉल जिसको खेलना है या किसी को, बोलूंगा 9.5। 9.5। हाँ, क्योंकि हमने सबको फ्री अकोमोडेशन दिया था, फ्री फूड दिया था, 2 दिन का स्टे पूरा दिया था इन कैंपस में। तो वो सारा बजट मैनेजमेंट ने अप्रूव किया था। वो 10 to 15 ईयर्स से वर्क कर रहा है। उड़ान एरो मॉडलिंग है जो पूर्णिमा कॉलेज का उड़ान एरो मॉडलिंग क्लब है, वो इंडिया का टॉप एरो मॉडलिंग क्लब्स में आता है।